अतः मोहम्मद तबसम साहब का हुक्म है और मोहम्मद इस्लाम मिशर साहब का कर्ज है वैसे तो कई कर्ज़ मेजर आफ्ताब हसन साहब का ही है जिनके साथ हमने अपनी ज़िंदगी के नहायत कीमती की लम्हे गुजारे हैं और उनकी तरबियत और शफकत सा शफ़त से, से फ़ायदा उठाया है हमें वो सिखाते थे और उनकी ज़िंदगी हमारे लिए एक नमूना थी जो हमें एक, एक मुसलमान साइंसदान की ज़िंदगी में नज़र आती थी और साइंटिफिक सोसाइटी के निशान पर सखरल माफिस समावत माफी लर्स लिखा हुआ था तो और एक मुक्का बना होता था जिसके अंदर से शॉय निकल रही होती ये सखर अलकुम माफिस समावात एव माफ कि तुम्हारे लिए तमाम कायनात आसमान से लेकर ज़मीन तक मसख़र कर दिए गए हैं ये साइंस की तहक़ीक़ और तरक तरवीज़ के लिए इंसान को रगबत दी है क़ुरान ने क्या कि ढूँढो तलाश करो इल्म की और ये किस तरीके से हम ये ज़िंदगी गुजारें वो मेजर आफ्ताब वसन बहुत सारी चीज़ें हमारे अपनी दिलचस्प चीज़ें नज़र आती थीं वो हमें उन्होंने तर्जुमा करना उर्दू में साइंस को समझाना यानी उनका ये कहना था कि तुम ख़्वाब किस ज़ुबान में देखते हो खब हम अपनी मादरी ज़ुबान में देखते हैं अपने कौमी ज़ुबान में देखते हैं हमने कभी ख़्वाब अंग्रेज़ी ज़ुबान में या फ्रेंच ज़ुबान में नहीं देखा क्योंकि जो हमारी ज़ुबान नहीं है हम उसमें देखते ही नहीं ख़्वा ज़ाहिर है जिस ज़बान में हम ख़्वाब देखते हैं तो उस ख़्वाब की तबीर भी हमारी अपनी ही ज़ुबान में आएगी और हम किसी मजमून को हम अपनी ही जुबान में समझेंगे हमारी आधी से ज़्यादा मेहनत ज़ुबान गैर को समझने में लग जाती है और हम तरक्की की उन मंजिलों तक नहीं पहुंच पाते जो जिस जो वो कौमें पहुंच गई हैं जिन्होंने अपनी ज़ुबान में साइंस का इल्म हासिल किया चीन हो जापान हो फ्रांस हो कि जर्मनी हो इन सब लोगों ने अपनी अपनी ही ज़ुबानों में साइंस का इल्म हासिल किया। लेकिन हम अभी तक अपने लोगों को अपनी ज़ुबान में साइंस का इल्म क्या नहीं दे सके बल्कि अपना इल्म भी नहीं दे सके हम आज हम एक नहायत मखलूत कस्म के कौम हैं बहरहाल मेजर आफ्ताब हसन साहब ने अपनी तमाम तर जिंदगी नफाज उर्दू के लिए